हलो बच्चु मेरी आज की हिंदी कविता का शिर्षक है सेंचा क्लोज तो चलिए शुरू करते हैं ये कविता छोटे सेटो नी ने अपना अभिनव रूप सजाया सेंचा क्लोज सरीखा उसने अपना वेश बनाया कपड़े पहने लाल रंग के श्वेत धारियों वाले और लगाया तोपा जिसमें फुद ने लगे निराले दाड़ी मूझ सफेद लगाकर बना बड़ा अलबेला इसके बाद सडक पर आया देख शाम की बेला उसकी जेबे भरी हुई थी चौकलेट से सारी और चुपाली थी उसने कुछ चीजें प्यारी प्यारी देखा जैसे ही बच्चों ने उसके पीछे भागे लडने लगे सभी आपस में कैसे पहुँचे आगे सेंटा क्लॉज बने चौनी ने बच्चों को समचाया जगडा छोड़ो रहो प्यार से ऐसा पाथ पढ़ाया उसकी मीठी मीठी वानी सब बच्चों को भाई खड़े हो गए उसे घेर कर छोड़ी तुरंत लड़ाई सेंटा बने हुए टोनी ने फिर उपहार निकाले और दिये सारे बच्चों को गोरे हो या काले देकर के उपहार सभी को चला सेंटा आगे खुशियां बाठ रहा बच्चों को जिससे किस्मत जागे प्रभु ईसा के सच्चे सेवक सीख हमें सिखलाते प्यार करो बच्चों से यदि तुम प्रभु तुम को मिल जाते प्रभु तुम को मिल जाते धन्यवाद